लो मेरे भाई, कबूतर का शौक कर लो आप। बिल्कुल गुलाबी डोरों में, गहरी आंखों में कबूतर है। नफ्ता का कबूतर है काट वालों में से। पलके देखो बिल्कुल भाई, बिल्कुल गुलाबी डोरे है डबल पलकों के अंदर। और आंखें देखो, आंखों का जवाब नहीं कबूतर की माशाल्लाह। और ये पर्सनैलिटी है कबूतर की माशाल्लाह, देख लो। गुलाबी पलकों का कबूतर है, एक नंबर की क्वालिटी का। कबूतर का चेहरा वगैरह भी देख लो, और अभी बैठक भी दिखाता हूँ। ये देखो भाई, नफ्ता कबूतर है, एक नंबर की क्वालिटी का। बैठक बैठक, चेहरा मोरा, आंखें बहुत अच्छी हैं। गुलाबी डबल पलकों का कबूतर है, काली छाती का कबूतर है बिल्कुल। ये देख लीजिए, ये रहा भाई, बैठक में हर चीज़ में परफेक्ट है माशाल्लाह से। ये देख लो, जोड़ों के मतलब का कबूतर है, ब्रीडर कबूतर बिल्कुल।